गुस्सा कर रही है नाजरीन जिस जरिए के दिन नेड़े जाए तो इस जड़ा ने कड़ लम देनी है। माशाल्लाह जी माशाल्लाह। ये दोस्तों ये जो भैंसें हैं इनके जो सींग हैं माशाल्लाह वो नई तरह के हैं, ये पहली दफ़ा देख रहे हैं जी। इनके सींग नीचे को हैं। भैंस गुस्सा कर रही है तो इस अच्छा है कि ना किनारा कर जाए, दूरी बना रहे हैं। हाँ गुस्सा कर रही है शहजादी चीटी। हाँ इन्हें लाजमी ना टिश्यू पेपर देने चाहिए हर भैंस को, एक एक डब्बा टिश्यू पेपर का ना, तो जब वो खाना खाएं तो बाद में ना अपना मुंह अच्छे से साफ़ कर लें। वैसे तो माशाल्लाह जो है ना खाती पीती भैंस लग रही है, सफाई सुथराई का जो है ना। ये भैंस का छोटा बच्चा है और ये इधर ये गाय का छोटा बच्चा है, माशाल्लाह बहुत प्यारा है। हाँ ये कट्टा है, ये कट्टी है, वो अच्छा है। ये इधर इनके चारे के लिए ना स्पेशल जो है ना भूसा लाया गया है और फ्रेश किस्म का जो है ना ये इन्होंने घास उगाया हुआ है, ये जो पट्ठे कहते हैं जी। तो इन्हें फ्रेश माल जो है ना खाया पिलाया जाता है। केड़ी हाँ दो जड़ियाँ आ रही हैं, ये बड़ी प्यारियाँ। ये ऑस्ट्रेलियन है मेरा ख्याल है, ऑस्ट्रेलियन नस्ल तो नहीं ये